भाई ये बॉक्स देखिए, ये टाटा स्काई का बॉक्स है। इसमें रेड लाइट आ रहा है और रेड लाइट मतलब जलता रहता है रेड लाइट, और ये ऑफ नहीं हो रहा है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। ये देखिए, इसमें मैं पावर दे रहा हूँ एडाप्टर का, ठीक है। ये देखिए एडाप्टर लगा दिया मैंने और इसमें पावर देंगे। देखिए ऐसा ही रेड लाइट ऑन होके रहता है, ये ऑफ नहीं हो रहा है रेड लाइट, ठीक है। ये ऑफ होगा, ग्रीन लाइट होगा तभी ये बॉक्स चल देगा, लेकिन ये रेड लाइट ऐसा ही जलता रहता है, ये ऑफ नहीं हो रहा है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है और इसको सही करते हैं। तो ये देखिए मैंने बॉक्स खोल दिया है, ठीक है। और इससे ये जो इसका भी मदरबोर्ड है इसको निकालेंगे, ठीक है। इसमें देखेंगे फॉल्ट क्या है। देखते हैं इसमें फॉल्ट क्या है। ये देखिए, ये कहीं रिपेयर होने पे गया था, शायद हो नहीं पाया, इसलिए ये मेरे पास आया है अभी, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे सब पेस्ट लगा हुआ है। तो इससे हम खोलते हैं, क्योंकि ये कोई खोला था इसको, ठीक है। नीचे पेस्ट लगा हुआ है, तो हम खोल के देखते हैं इसके अंदर ही शायद कोई मिस्टेक होगा। तो ये देखिए मैंने इसे खोल दिया है, ठीक है। और ये देखिए ये रिपेयर होने गया था, और ये देखिए पेस्ट लगा हुआ है, ठीक है। ये देखिए ये सब पेस्ट लगा हुआ है, ये सब रिपेयर होने गया था। तो चलिए इसको हम देखते हैं इसमें फॉल्ट क्या है। ठीक है, मैं अभी फॉल्ट ढूंढता हूँ इसमें। इससे पहले हम क्या करेंगे, थिनर से वॉश कर देंगे इसे, ताकि शायद कोई प्रॉब्लम हो तो सही हो जाए, ठीक है। तो मैं इसमें थिनर डाल कर वॉश कर रहा हूँ।
इसे ड्राई करेंगे, हॉट गन की मदद से इसे ड्राई करेंगे। तो चलिए इसे ड्राई करते हैं। ये ड्राई करेंगे तब तक जब तक ये थिनर सूख नहीं जाता। इसमें देखिए हल्का हल्का थिनर दिखाई दे रहा है, एयर से इधर उधर हो रहा है वो। अब इसे ठंडा होने देंगे, थोड़ा समय ठंडा होने देंगे क्योंकि अभी ये गर्म होगा। इसे मैं फैन के नीचे ठंडा करके लाता हूँ। मैं इसे ठंडा करके लाया, ठीक है। तो इसमें अभी पावर देके देखते हैं क्या हो रहा है इसमें। देखिए सही हो गया ये। देखिए इसमें ग्रीन लाइट जलने लगा, ये देखिए। इसमें देखिए मैं ये फिर से चालू करता हूँ। देखिए रेड लाइट आया, ये देखिए ये ग्रीन हो गया, सब लाइट जलने लगा, फिर ये ग्रीन लाइट जल रहा है। ठीक है, तो ये है एयर गन की मदद से सही हो गया। इसमें शायद कहीं शॉर्ट हो गया था, जंग लग गया था, तो ये थिनर डाल के वॉश कर दिया तो सही हो गया। ठीक है, ठीक है, थैंक यू भाई, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।